एक पैकेट फ्रेश क्रीम का लिया है 200 ml का। आप किसी भी ब्रांड का ले सकते हैं, ऑलपर्स का ले सकते हैं, हलीब का ले सकते हैं, मिल्क पैक का ले सकते हैं। 4 मैंने केले लिए हैं, आधा मैं खरबूजा लूंगी, एक आम लिया है, एक सेब लिया है, 2 आलू लिए हैं, 6 अदद मैंने कटी हुई खजूरें ली हैं, इस तरह मैंने लंबाई में उन्हें काट लिया है। कोकटेल का एक टिन लिया है, पाइनएप्पल का टिन लिया है, पाउडर चीनी ली है 2 टेबल स्पून, 4 अदद कटे हुए बादाम लिए हैं लंबाई में, चुटकी भर नमक लेंगे, चाट मसाला लेंगे हाफ टी स्पून, काली मिर्च का पाउडर लेंगे 1/4 टीस्पून। सबसे पहले हम क्रीम में पाउडर चीनी डालेंगे, नमक, काली मिर्च, चाट मसाला, मिक्स कर लेंगे इसे और इसे साइड पे कर देंगे। अब इन फ्रूट्स की हम कटिंग करेंगे। तो सबसे पहले हम आलू को काटेंगे। तो इसको काट के हम बोल में डाल देंगे। तो इसी तरह हम बाकी के आलू भी काट लेंगे। तो सारे आलू हमने काट लिए हैं। अब हम खरबूजे को काटेंगे। तो हमने हाफ खरबूजा लेना है, तो हाफ हम साइड पे कर देंगे। उसके अंदर जो बीज है उन्हें निकाल लेंगे और इसके इस तरह स्लाइस कर लेंगे और इसके छिलके उतार लेंगे। अब इनको हम पीसेस में काट लेंगे। तो ये सारे खरबूजे हमने काट लिए, इसे भी हम बोल में निकाल लेंगे। आपकी मर्जी, आप खरबूजा डालना चाहते हैं तो डालें, अगर नहीं डालना चाहते तो मत डालें। अब आम लेंगे, उसके छिलके उतार लेंगे। अब इसको स्लाइस में काट लेंगे। तो पहले हम इन्हें काट लेंगे। तो आम हमने काट लिए, इसे भी बोल में डाल देंगे। तो अब हम एप्पल को काटेंगे। तो सेब हमने काट लिए, इसे भी बोल में निकाल लेंगे। अब केलों को हम छील लेंगे। अब इनकी हम कटिंग कर लेंगे। तो केले हमने काट लिए, इसे भी हम बोल में निकाल लेंगे। तो अब इसमें हम डालेंगे पाइनएप्पल, कोकटेल और ये क्रीम जो हमने मिक्स करके रखी हुई है। तो ये सारी इसके ऊपर डाल देंगे। क्रीम डालने के बाद ये कटी हुई खजूरें डालेंगे। अब इसे मिक्स करेंगे। तो क्रीमी फ्रूट चाट हमारी तैयार है, इसे हम बोल में निकालेंगे। अब इसके ऊपर डालेंगे हम कटे हुए बादाम,